Hello and welcome to a very special show of the ASL NDTV Save Our Tigers campaign. This campaign's been on for a few years. We've been doing our hardest to try and save one of the most magnificent animals that is there in our forest. We are shortly on this program going to be joined by Shivraj Singh Chauhan, the Chief Minister of Madhya Pradesh, and by Harish Rawat, the Chief Minister of Uttarakhand, two of the most crucial tiger states. But before we do that, let's just remind ourselves of this six-point tiger agenda. This is the agenda that we've been taking to everyone, taking to the chief ministers. It's been created by experts and by our partners, ASL, Sanctuary Asia, and the Wildlife Conservation Trust. After Sirisca Tiger Reserve lost all its tigers to poaching, NDTV launched a massive signature campaign to save the tiger. We collected 1 million signatures, which we took to the Prime Minister, asking him to take urgent measures to save the national animal. It led to the announcement of the Special Tiger Protection Force. In 2010, we launched the ASL NDTV Save Our Tigers campaign, which received a tremendous response from across the country. Over 10 lakh signatures were collected, which were then taken to the chief ministers of key tiger states, asking them to take urgent measures to save the tiger from extinction. This is a tiger agenda. I'm going to get her to give it to you because she has personally collected 1,200 signatures. Oh. Thank NDTV for taking up this noble cause of Save Our Tigers campaign that you have taken over. मैं पहले टीवी को बधाई भी देता हूँ, धन्यवाद भी देता हूँ, सेव आवर टाइगर्स जो कैंपेन आपने चलाया उसके लिए और मध्य प्रदेश का भी ये संकल्प है कि हम अपने टाइगर्स बचाएंगे. And in the years that followed, we have seen the change. Tiger numbers have risen, several steps have been taken by states to protect the big cat. But with tiger poaching still taking place and our environment and biodiversity under threat, it's time for us to come together once again for the tiger and the forests and rivers he represents. With the help of experts in the field and our campaign partners, Sanctuary Asia and Wildlife Conservation Trust, we created a new tiger agenda which makes six key demands, involving local communities in conservation, strengthening and modernizing the forest department to step up protection, improve man-animal conflict mitigation measures, the protection of buffer zones and corridors need to be increased, and zero tolerance approach to poaching. Also to make political parties accountable for the loss of biodiversity. In addition to creating awareness, the other aspect of the campaign has been to look at certain specific states and to talk to the chief ministers of the states to try and suggest to them some of the steps that can be taken to protect the tiger. One of the most crucial states, of course, is Madhya Pradesh, where in Panna a few years ago all tigers had got wiped out and then suddenly a big success story when tigers returned to Panna. Let's take a close look at Madhya Pradesh, a tiger state. Madhya Pradesh has long been called the Tiger State of India. At present, there are 11 national parks and 25 sanctuaries in the state. A 2011 survey claimed that 30% of the state was under forest cover. This is the state that is known as Mowgli's Land and is the setting for the beloved Jungle Book. And Kanha, Panna, Penj, Bandhavgarh and Satpura are the tiger reserves found here. But in 2009, the state was hit by scandal and tragedy after it was revealed that all the tigers in the Panna Tiger Reserve had been poached, followed by a cover-up by the Forest Department. When one teak tree is cut, there is an inquiry happens and somebody immediately suspended. 40 tigers have disappeared, nothing has happened, they continue to deny. Today, the state is trying to put the nightmare behind and after a successful relocation project, Panna is now home to 30 tigers. I believed in one thing, that tigers are the best symbols of the health of a forest. So losing a tiger in a landscape is a big shock for me. When given opportunity, I took up this opportunity as a challenge. But there are other threats lurking that could impact MP's tigers. The state has some of the largest diamond, copper and coal deposits in the country. However, mining impacts animal corridors and endangers the existing protected areas. There is also the proposed river linking of the Ken and Betwa rivers, which would flood a vast part of Panna Tiger Reserve. And the development of National Highway 7 will impact the crucial Kanha-Penj corridor. For Madhya Pradesh, the need is to strike a balance between its developmental needs
being home to some of the poorest and backward in the country, and at the same time protect its vast wildlife wealth. And we're now being joined by Mr. Shivraj Singh Chauhan, the Chief Minister of Madhya Pradesh. Shivraj Singh Ji, bahut bahut dhanyabad. Aap ek baar fir se hamare saath is campaign mein hain. Kai saalon se aap jo sahayata hame de rahe hain, jo aapne kadam uthaye hain baghon ko bachane ke liye, uske liye hum aapke bahut hi aabhari hain aur aapko dhanyabad bhi dena chahenge. Nahi Vikram Ji, main bhi Save the Tiger jo muhim hai aapne chalai hai, uske liye NDTV ko, aapko, puri team ko badhai deta hu aur main manta hu ki ye bahut mahatvapurn hai वन्य प्राणियों के संरक्षण के लिए, टाइगर को बचाने के लिए. शिवराज जी, हाल में एक विवाद हुआ है कि केन और बेतवा नदी को जोड़ने की योजना बनाई जा रही है. इसे पन्ना टाइगर रिजर्व का करीब 90 स्क्वायर किलोमीटर हिस्सा डूब जाएगा और पार्क के दो हिस्से हो जाएंगे. क्योंकि पार्क में अभी भी बाघों की संख्या बढ़ी है, क्या ये योजना आगे बढ़ेगी कि आप इस पर फिर से सोचेंगे? मैं केवल इतना कहता हूं कि विकास और वन्य प्राणी संरक्षण, टाइगर संरक्षण, पर्यावरण का संरक्षण, ये दोनों जरूरी है, दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू है. लेकिन अभी जो योजना है, अभी तो इसका प्रारंभिक रूप से DPR बनना है, उसके बाद फिर वाइल्ड लाइफ बोर्ड में आएगी, फिर सेंट्रल वाइल्ड लाइफ बोर्ड में आएगी, फिर सुप्रीम कोर्ट तक जाएगी. अभी इस योजना में ये क्लियर है ही नहीं कि जमीन डूबेगी कि नहीं डूबेगी, कितनी डूबेगी, क्योंकि हमने नर्मदा जी को छिपरा जी से जोड़ा, वहां जमीन नहीं डूबी. और अगर डूबती भी है तो उसके दूसरे उपाय क्या हो सकते हैं, एक बार पूरा इसका स्वरूप सामने आने दीजिए. मैं तो इतना आश्वस्त करता हूं कि हम विकास के साथ साथ बाघों के संरक्षण पर पूरा ध्यान देंगे और टाइगर्स को कोई तकलीफ ना हो, उनके जीवन को कोई खतरा ना हो और उनकी टेरिटरी, उनकी सुरक्षा, उनका पूरा क्षेत्र बना रहे, इस बात की पूरी चिंता की जाएगी. मैं आपको पूरी तरह से आश्वस्त करता हूं. ठीक है, तो उस योजना पर हम लोग नजर रखते जाएंगे. आपकी सरकार की एक और योजना है, हाल ही में नेशनल हाईवे 7 हाईवे पर निर्माण का काम पूरा किया गया था, जिससे एक और महत्वपूर्ण टाइगर कॉरिडोर जो पेंच और कान्हा के बीच में है, लोग कह रहे हैं कि उस कॉरिडोर पर इस हाईवे का काफी असर पड़ेगा. तो आप उस पर एक बार फिर से क्या सोच सकते हैं? विक्रम जी, एक तो मैं ये कहूं कि वो नया नेशनल हाईवे नहीं है, वो वर्षों पुराना नेशनल हाईवे, वर्षों पुराना रास्ता है. और कहते हैं कि 1575 से वो रास्ता चालू था, इसलिए हमारी प्राथमिकता है कि वो रास्ता तो है ही, वो नेशनल हाईवे है ही, केवल चौड़ीकरण का सवाल है और वो भी सारी प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद होगा. तो चौड़ीकरण भी हो जाए लेकिन टाइगर्स को भी कोई नुकसान ना पहुंचे, इसके लिए हम पूरी तरह से सचेष्ट रहेंगे. पर शिवराज सिंह जी, ये हमारे टाइगर एजेंडा का काफी एक अहम मुद्दा है. हो सकता है कि कुछ ऐसे रिजर्व हैं जहां बाघों की संख्या, जिनमें बाघों की संख्या काफी बढ़ गई हो, और इलाके हो सकते हैं जहां बाघ है ही नहीं. तो कॉरिडोर्स का होना काफी महत्वपूर्ण है कि बाघ एक इलाके से दूसरे इलाकों में जा सकें और उन कॉरिडोर्स में उनकी सुरक्षा होनी चाहिए. इस पर आप क्या कर सकते हैं? विक्रम जी, मैं चिंतित हूं इस मामले में, इसलिए कि जब उनकी संख्या बढ़ती है तो वो दूसरे इलाकों में घुसते हैं. कई बार वो आबादी वाले क्षेत्रों में आते हैं या जब वो उनको मवेशी, गाय, बैल, इनका शिकार करने लगे. कुछ घटना ऐसी हुई है कि जहां आदमी तक का शिकार उन्होंने कर लिया, तो उसके कारण फिर गुस्सा पैदा होता है. और इसलिए हम लोगों ने एक्शन प्लान बनाने के मैंने निर्देश दिए हैं कि अगर बाघों की संख्या ज्यादा हो जाए तो दूसरे कॉरिडोर में वो कैसे जा सकते हैं, दूसरे टाइगर रिजर्व में वो कैसे जा सकते हैं. तो बढ़ती हुई संख्या के लिए सुरक्षित टेरिटरी उनको मिल जाए, इसके लिए हम एक्शन प्लान बना रहे हैं. इन सारे इलाकों में स्थानीय लोगों का शामिल होना और जानवर इंसान के बीच के टकराव हमारे टाइगर एजेंडा का मुख्य मुद्दा है. आपके राज्य में इस पर आप क्या कर सकते हैं? एक तो सबसे बड़ी चीज विक्रम जी ये है कि हम गांव के लोगों को, जो विशेषकर बनग्राम है जो टाइगर रिजर्व्स के बीच में है, उनको कन्विंस कर रहे हैं कि यहाँ अगर आप रहते हैं तो आपके बच्चों की शिक्षा प्रभावित होती है, आपके बच्चों का सामान्य जीवन प्रभावित होता है. वहाँ हेल्थ फैसिलिटीज हम नहीं दे सकते, वहाँ बाकी जो व्यवस्थाएं की जानी चाहिए विकास की वो नहीं हो सकती, इसलिए बेहतर ये होगा कि आप यहाँ से छोड़ के दूसरे स्थान पर आए. मुझे बताते हुए खुशी है कि सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में हम लोगों ने जो गाँव बीच में बसे थे, उनके जो हमारे भाई और बहन थे, उनको दूसरी जगह सफलता के साथ बसाया है. और अब ये ललक सबके मन में धीरे धीरे पैदा हो रही है कि ठीक है, यहाँ से हम निकलेंगे तो बेहतर होगा. वो अगर निकलेंगे तो रोड के साइड जहाँ आएंगे टाइगर रिजर्व के बाहर, तो वहाँ सामान्य जीवन जी पाएंगे, बेहतर बुनियादी सुविधा उनको उपलब्ध होगी और दूसरे यहाँ टाइगर भी सुरक्षित रह पाएंगे. और इसलिए हम बाकी गाँव के लोगों को भी कन्विंस कर रहे हैं, गाँव के लोग तैयार हो रहे हैं. हम अच्छा, बहुत अच्छा पैकेज दे रहे हैं. एक व्यक्ति को 10 लाख रुपये कम से कम देने का काम करते हैं वहाँ से हटाने के लिए. तो पैकेज बहुत अच्छा है, जिसके कारण जनता
प्रसन्न है और लोग तैयार है हटने के लिए। पूंजी की व्यवस्था भारत सरकार से भी हमने बात की है कि इसके लिए वो पैसे की व्यवस्था करे, स्टेट गवर्नमेंट अपना योगदान देगी और धीरे धीरे हमारी कोशिश ये होगी कि टाइगर रिजर्व के बीच जो गांव है वो बाहर आ जाएं। शिवराज जी, मध्य प्रदेश में हाल ही में नाइट सफारी की शुरुआत की गई थी जिसकी काफी आलोचना भी हुई, क्या आप इसे जारी रखेंगे कि इस योजना पर आप फिर से सोचेंगे? अभी हमने उसको बंद कर दिया है और जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है उसका हम पूरा पालन करेंगे। टाइगर को बिना डिस्टर्ब किए अगर कोई चल सकता तो आगे विचार करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट की जो गाइडलाइन है उसका हम पूरा पालन करेंगे, उसके बाहर हम नहीं जाएंगे। शिवराज जी, एक बार फिर से हम आपको धन्यवाद देना चाहेंगे, आपने हमारे टाइगर एजेंडा को इतना सपोर्ट किया है। अब आपके पास वो सिग्नेचर्स होंगे, 6 लाख से ज्यादा लोगों ने हमारे टाइगर एजेंडा पर सिग्नेचर किया है, तो आप उसको अपने पास रखें और जो भी आप हमें समर्थन देते आए हैं उसके लिए हम आपको आपके बहुत बहुत आभारी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद विक्रम जी, मेरे हस्ताक्षर भी हो रहे हैं और मैं पूरी तरह से फिर आश्वस्त करता हूं कि मैं बाघों को बचाने की मुहिम के साथ हूं और एनडीटीवी को फिर हृदय से, दिल से, अंतरात्मा से बधाई देता हूं, धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इस अभियान को चलाया। टाइम फॉर अ क्विक ब्रेक राइट नाउ, व्हेन वी कम बैक, उत्तराखंड एंड द चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तराखंड मिस्टर हरीश रावत।